हमारे घर पर एक ये पौधा लगा हुआ है। इस पौधे में आज एक फूल निकला जिसे देखकर बहुत खुशी मिली। इस फूल को क्या कहते हैं मुझे पता नहीं है और ये ऐसे महसूस होता है जैसे चमेली का फूल हो। क्या आपको पता है ये किस चीज़ का फूल है और इस पौधे का क्या नाम है? तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं यह कौन सा फूल है, इस फूल को क्या कहते हैं? देखने में ये फूल बहुत ही सुंदर लग रहा है। आज ये एक ही निकला है।